वैसे जैसे ये फूड खाते हैं वैसे बॉटल में। मैंगो बॉटल जैसा बेबी फूड है। हाँ बेबी फूड कल लाई थी। दिखा देना मुझे, मैं देखता हूँ। बोली भाई हमारी बबी जैसे खाएंगी हम वैसा फूड लाएंगे, हम वैसे दूसरा क्यों लाएंगे। हमारी बबी जैसा खाती है वैसा खाएंगे। हाँ पुश कर दो। लग गया था, अलमारी में लगा था बच्चा। लग गया था। हाँ लग जाता है। तो देखने लगे भाई कि कहाँ लगा है, कैसे टच किया। चलो एक कोई खिलौना तो इनको पसंद आया जो नच रहा है। अब मैं समझती हूँ जब चलने लगेंगे अच्छी तरह से तब इनको वो रिमोट कंट्रोल कारें पसंद आएंगी। 2 साल में तो कहीं घूमने गए? नहीं, थोड़ी सोफा पे थोड़ा आराम कर लेंगे। बिस्तर पे चले जाओ, सो जाओ। ऐसे सोना नहीं है। देखो उसको उलट पलट करना चाहते हैं बच्चा। बच्चा हमारी बच्ची, हमारी बच्ची, हमारी चेदू बेटा, हमारी दोनों दोनों। बाल कंघी कर रहा ना अपना। हमारी चेदू चेदू, हमारी पन्नू पन्नू, हमारी चेदू चेदू। उल्टा मचा रहा है, ठीक है, बढ़िया है। हाँ सब कर रहा है। क्या हुआ बच्चा? कहाँ गया? इस हाथ में दबाया हुआ है उधर। पापा लेट गए। पापा टूट जाएगा, टूट जाएगा, फंस गया, अटक गया है उसमें, छोड़ दो। हाँ पापा लेटे उधर से निकले। हाँ